अपना तर्जुमान आपकी पहचान। नाज़रीन किराम, जैसा कि आपको पता है, महानदी ओडिशा की सबसे बड़ी नदी है, जो मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ होते हुए ओडिशा में दाखिल होती है और कटक जैसे महानगर के दरमियान से होते हुए बंगाल की खाड़ी में जा गिरती है। अगर हम बंगाल की ओर से आते हैं तो कटक पहुंचने के लिए महानदी को पार करना ही पड़ता है। आइए नाज़रीन, आज हम आपको इसी महानदी के करीब बसा गांव बालूबिसी ले चलते हैं, जहां आपको इस नदी के दिलफरेब नज़ारे दिखाते हैं और वहां के मकामी बाशिंदों से मुलाकात करवाते हैं। Thank you.
ناظرین کرام السلام علیکم, آج ہم آپ کو لے آئے ہیں جگت سنگھ پور ڈسٹرکٹ کے ایک ایسے سنہرے مطلب ندی کے کنارے پر جہاں پر آ کر آپ کو چین و سکون نصیب ہوگی. ہوا اتنی تیز چلتی ہے, اتنی مست ہوا چلتی ہے جہاں پر لوگ آ کر اپنے جو ہے گرمی میں ٹھنڈ کا احساس کرتے ہیں, اور شام ہوتے ہی یہ جو ندی کا کنارہ ہے یعنی مہاندی کا ایک شاخہ ہے جو مطلب جگت سنگھ پور ڈسٹرکٹ بالو بیسی گاؤں کے سائڈ سے گزر کر نکل کر گیا ہے, اور لوگ جو ہے گرمی میں جب اکتا جاتے ہیں گرمی سے پریشان ہو جاتے ہیں شام کے وقت یہاں آ کر بہت ہی چین محسوس کرتے ہیں, سکون محسوس کرتے ہیں. آج ہمارے اس گاؤں میں جب ہم اسٹوری بنانے کے لیے آئے ہیں تو ہمارے ساتھ اس گاؤں کے ننھے منے بچے ہیں اور یہاں کے وارڈ کونسلر رہ چکے جو جناب قادر صاحب ہیں, اور بھی ہمارے ساتھ دیگر حضرات ہیں. آئیے ہم بات کرنا چاہتے ہیں اور جاننا چاہتے ہیں کہ ہم ایک ابھی جس جگہ پہ کھڑے ہیں یہ ہے, آپ نے ہم نے دکھایا کہ یہ بہت زبردست ہمارے اڑیسہ سرکار کی جانب سے جو ہے پتھر کا بند بنایا گیا ہے تاکہ گاؤں کو کسی طرح سے ندی سے جو ہے پریشانی نہ ہو. جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں 99 میں بہت سارے جس طرح طوفان ہوا تھا اڑیسہ میں, سیلاب جو ہے بہت ساری تباہی مچائی تھی, اسی کے ساتھ یہ گاؤں بھی جو ہے تباہ ہوا تھا, بہت بربادی ہوئی تھی, جان اور مال کی نقصان ہوئی تھی. تو ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے مد نظر رکھتے ہوئے پتھر کا بنایا گیا ہے. آئیے ہم سب سے پہلے بات کرتے ہیں جناب قادر صاحب سے, کیا کہنا چاہیں گے؟ قادر صاحب آپ کے گاؤں تو ہم پہلے آئے, بہت اچھا لگا, اور یہاں ندی کی جو ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں, آپ کیسا محسوس کرتے ہیں, کیا کہنا چاہیں گے اس ندی کے کنارے کے بارے میں؟ کنارے کا ہم لوگ کا جو ایریا ہے یہ جگت سنگھ پور کے دھویا ایریا میں جاتا ہے, اڑیا میں کہتے ہیں دھویا مطلب بہ جاتا ہے. تو ندی کے کنارے پرمپر یہ پورا مہاندی ہے, کوئی شاخہ نہیں ہے, مہاندی ہے. تو اس میں جو ہے ہم لوگ کا یہ اتارا اتارا کھاتے کھاتے جاتا تھا. جانے کے بعد میں جب ہم لوگ ایک الیکشن لڑے 2012 میں, تو 12 سے لے کے 17 کے اندر میں جو ہے ہم لوگ مکھیہ منتری کو ایک لیٹر ایشو کیے کہ یہ اتارا کھاتے جاتا ہے, گھر دروازہ سب قریب میں ہے, لوگ نقصان اٹھائیں گے. تو اس کے لیے جو ہے ادھر سے ہمارے سی ایم کی طرف سے بھی یہ ہوا, جو یہ ہو کے یہ گروج کا انجینئر لوگ بڑے بڑے آئے, آنے کے بعد ایک گروج کا یہ کرے کہ اس کو اگر پتھر کا بنا دیا جائے تو دوسرا سائڈ اتارا جو ہے وہ کاٹ کے گرا دے گا, گاؤں اس میں جو ہے سیپٹک ہوگا. جبکہ پانی آتا ہے تو یہاں بہت اچھا سینری لگتا ہے, بہت آدمی آتے ہیں, اور گاؤں بھی الحمدللہ تھوڑا سیپٹک میں ہے یہ بن جانے کے بعد. جیسا کہ قادر صاحب ہم جانتے ہیں کہ گاؤں میں جو ہے لگ بھگ مطلب جیسے کہ جانکاری کے مطابق 8000 سے زیادہ جو ہے ووٹر ہیں, اپنے ووٹر لسٹ میں جو 8000 سے زیادہ لوگوں کا لسٹ میں نام ہے, اور یہاں کے ہر گھر سے کوئی نہ کوئی فرد جو ہے آؤٹ آف کنٹری یعنی سعودی عرب, عمان, قطر وغیرہ میں رہتے ہیں, اس کے باوجود 6000 ووٹرس یہاں پہ ووٹ دیتے ہیں. تو اتنی بڑی سنکھیا یہاں پر لوگوں کی آبادی ہے اور خاص کر مسلمانوں کی ہے, اس ووٹر لسٹ کو یہاں کے راج نیتاؤں, یہاں کے جو بھی سرپنچ ہوتے ہیں, جو بھی ایم ایل اے, چاہے آپ کے صدر ایم ایل اے ہوں یا ایم پی ہوں, کس نظر سے دیکھتے ہیں آپ کے اس گاؤں؟ نہیں, الحمد للہ ہم لوگ کے گاؤں کے یہاں کے جو ہمارے ووٹر ہیں وہ بھی سب ماشاء اللہ دماغ بھلے اچھے بھی ہیں, اور وہ لوگ جو ہے اچھا سماج اچھا اور خراب سمجھ کر کے وہ ووٹ دیتے ہیں اسی ہی نیتا کو جو نیتا یہاں کا اچھا خراب سمجھ سکے. تو جو بھی اسویدھا پریشانی کچھ قسم کا ہو تو اس میں جو ہے جو نیتا رہتا ہے وہ اس میں ایکٹیو ہو کر کرتا ہے. جبکہ یہ جب بنا یہ 2012 سے لے کے 17 کے اندر کمپلیٹ ہوا, اس میں ہماری ایک نور بی بی وہ سرپنچ تھی یہاں کی, اس کے پیریڈ میں یہ چیز سب بھی ہم لوگ کمپلیٹ کرائے. ابھی فی الحال جو ہے 17 سے جو الیکشن ہوا گولک جنا بول کے ایک سرپنچ ہے, وہ بھی اپنے جو ہے یہ تو بڑا بڑا کام ہو گیا, اندر کا جو کام ہے چھوٹا موٹا جو اپنا بلاک لیول کا اس کو بھی اپنے حساب سے جوڑ دے کے کرنے کا کوشش کرتے ہیں. بہت اچھی بات قادر صاحب بتا رہے تھے کہ جو ہے یہاں کے جو ووٹرس ہیں وہ سمجھدار ہیں, روپے لے کر نہیں, کسی طرح سے دباؤ پہ نہیں, بلکہ اپنے دماغ کا استعمال کر کے ووٹ دیتے ہیں, اور اپنے نمائندہ خود ایسے چنتے ہیں جو ان کے کام میں کام آئے, اور ان کے باتیں ان کی دکھ جو ہے ہر پریشانی کو سنیں, اور اس جو ہے تمام جو ہے راج نیتا اس گاؤں کی طرف اچھی نظر سے دیکھتے ہیں. ہمارے ساتھ ایک صاحب ہیں, ہم ان کا نام جاننا چاہیں گے اور پوچھنا چاہیں گے کہ کیسا لگتا ہے آپ جب ندی کے کنارے آتے ہیں, ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں آتی ہے, کیسا آپ کا نام بتائیں, آپ کا نام بتائیں, میر منور علی.
कैसा महसूस होता है नदी के किनारे, क्योंकि कहा जाता है कि समंदर के किनारे नदी के किनारे जाइए हवा से, इस नदी का तो कुछ बात ही और लगता है। बहुत अच्छा महसूस लगता है, बहुत अच्छा, बहुत आनंद, बहुत खुशी लगता है। आपका यही ये गांव आपका ही है? जी हाँ। आप बचपना से नदी देखते? बचपन से। क्या आप कभी इस नदी में नहाए? बहुत बार। कैसे मतलब तैरते भी हैं आप? तैरते हैं, उस तरफ पार करते थे, लेकिन अभी नहीं करते। चलिए, बहुत मज़ेदार बातें हुई कि वो नदी के आर पार तैर कर भी जाते थे। हमारे साथ नन्हे मुन्ने बच्चे हैं, बहुत इंजॉय कर रहे हैं हमारे साथ। क्या कहना चाहोगे बाबू, आपका क्या नाम है? मुस्तफ़ा मिर्जा। क्या करने आते हो नदी के किनारे? हम खेलते हैं कभी शाम को, यहाँ पर बैठ के घूमते या मजे लेते हैं, आराम करते किनारे पे बैठ के। आपका नाम? तैतुब खान। कैसा लगता है नदी किनारे आके? बहुत अच्छा लगता है। अच्छी हवा चलती है, नहाते हैं यहाँ, नहाते। एक बात नाजरीन, मैं कादिर साहब से फिर से पूछना चाहूँगा कि इस गांव पे जब हम आए हैं, दो दिन लगभग हम इस यहाँ पे गुजारे हैं, तो ऐसा पता चला है हमें कि इस गांव पे बिजली की बड़ी दिक्कत है। इस पर आप लोग जो है कभी प्रशासन तक, इलेक्ट्रिक मतलब डिपार्टमेंट तक, या फिर ऊपर लेवल तक MLA या MP तक दरख्वास्त, या सरपंच के तवस्त से आपने दरख्वास्त किया कि इलेक्ट्रिशियन जो है यहाँ पे सुविधा दिया जाए, ताकि यहाँ पे जब बिजली जाती है तो मैंने देखा कि दिन भर नहीं आती है। क्या कभी आपने इस तरफ स्टेप लिया है आप लोग? हाँ, इस तरफ जो हम लोग का जो राजनेता है, जबकि 2017 के पहले एक स्ट्रक्चर बना हम लोग के घर से 7-8 किलोमीटर दूर में, एक स्ट्रक्चर बनाया गया। उस घड़ी जो है अपना वो SDO को, BDO को इलेक्ट्रिक के बारे में बार बार एप्लीकेशन देते रहे, लाइन थोड़ा बहुत ठीक था। तो अभी का जो दौर चला है 2012 से लेकर 17 के अंदर में, फिर एक नया स्ट्रक्चर बैठा जो हमारे घर से 2.5 किलोमीटर दूर में, मगर वो स्ट्रक्चर अब तक चालू हुआ नहीं, वो सही है। बाकी जो अभी के जो राजनेता हैं वो थोड़ा बहुत ढील कर देते हैं, जिसके लिए अब इलेक्ट्रिक के बारे में पब्लिक को बहुत कुछ परेशानी होता हैगा। लाइन भी जो हमारा आया है बहुत कुछ डिस्प्यूट में है, जबकि उसको डिपार्टमेंट भी कोई इंटरेस्ट नहीं, ना पब्लिक का इंटरेस्ट नहीं कि उसको क्लियर एक लाइन लाया जाए बोल के, तो वो बहुत डिस्प्यूट में है। बस थोड़ा हवा 10-20 के स्पीड में हुआ तो फिर लाइन गायब, या बारिश हो गया जोर से लाइन गायब, बिजली मार दी लाइन गायब, इस तरह का पब्लिक जो है परेशान है। जबकि आज के दिन में जो हमारा आज 13 तारीख बरोजे ये है शनिचर के, आज के दिन में जो है मतलब कि 10 बजे से लेके 4 बज गया लाइन का, अब तक भी पता नहीं, आज का रिपोर्ट ही है। अब हम लोग देखते हैं अपने नज़र से, मगर कुछ राजनेता जो ऊपर वाले हैं वो बारे का कुछ सोच समझ कुछ खबर ही लेते नहीं हम लोग से। आपने सरपंच को बताया कि इस बारे में? क्योंकि सरपंच के घर में तो सारा कुछ इंतजाम होता है, उनको तो एहसास नहीं होती, जो गरीब लोग हैं उनको एहसास होता है लाइन का, बिजली की ज़रूरत होती है। क्या कभी आपने सरपंच को आज की जो रिपोर्ट सरपंच तक पहुँचाने की कोशिश की? नहीं, आज का रिपोर्ट तो सरपंच तक नहीं पहुंचा, इसके पहले का रिपोर्ट सरपंच तक पहुंचाया गया है। और उसके बाद में सरपंच जो है वो हमारे ट्रांसफार्मर से हैं, वो भी खुद उससे लाइन जला रहे हैं, और उसके बाद में अगरचे लाइन गया तो उनको भी दिक्कत है। अब रहा कि वो अपने कोई वक्त लेकर के कि परेशानी में वो लाइन का तकादा नहीं कर सकते होंगे, तो ये सब बात है। अब लाइन तो हमारा थोड़ा बहुत डिस्प्यूट में है, लेकिन फिलहाल ये जो बस लाइन नहीं रहने की वजह से नदी किनारे आके कुछ लोग जो है अपना ठंडकपन महसूस करते हैं। आगे रमज़ान है और आपके गांव में बच्चों से लेके बड़ों तक सब रोज़ेदार रोज़ा रखेंगे, तो इस रमज़ान से पहले आप चाहेंगे कि आप दरख्वास्त करना चाहेंगे इलेक्ट्रिशियन से कि जितना जल्द से जल्द ये सुविधा आपको जो है दस्तियाब हो? इंशाल्लाह, यहाँ के जो लोग हैं मुसलमान का तादाद ज़्यादा है, सब लोग अल्हम्दुलिल्लाह रोज़ा भी रखते हैं। अब रोज़े के लिए जो है हम लोग का अक्सर मस्जिद में जो है हम लोग इन्वर्टर लगाए हुए हैं, नहीं तो फिर जनरेटर लेके आते हैं, जो कि महीने का 5-7 हज़ार रुपया देना पड़ता है, कलेक्शन करके आपस में देते हैं, जो कि हम लोग नमाज में और रोजे में सुकून महसूस करके जो है इबादत कर सकेंगे बोल के। और उसके बाद में इलेक्ट्रिक ऊपर उतना हम लोग कुछ खास ये करते नहीं कि इलेक्ट्रिक हमारे यहाँ डिस्प्यूट लाइन आया हुआ है, और उसके बाद में वो सही से रहता नहीं, उसका सर्विस भी सही नहीं,
तो हम लोग जो है उसका फिर दूसरा इंतजाम भी किए जनरेटर वगैरह वगैरह का, जिसको करके हम लोग सुकून इत्मीनान से इबादत अल्लाह का कर सकते हैं। बहुत अच्छी बात। नाज़रीन आप सुन रहे थे जो इस गांव में बिजली जो है बहुत कम रहती है और उसकी तमाम परेशानियां जो है ऊपर से लेकर नीचे लेवल तक जो भी इसमें इन्वॉल्व हैं बिजली डिपार्टमेंट में सब जानते हैं, और इस परेशानी को दूर करने की हर मुमकिन कोशिश भी किया जा रहा है। जैसे कि यहाँ के लोग कहते हैं कि कंप्लेन जो है किया गया है और हर पल जो है कोशिश जारी है। अब ये देखना है कि कब तक ये इसकी जो है बिजली के कनेक्शन जो है सही हो जाएगी और बिजली जाने से रहेगी। और यहाँ सबसे बड़ी बात हमने देखा कि यहाँ हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब आपस में मिलकर रहते हैं। इतनी बड़ी तादाद मुसलमानों को होने के साथ जो है हमने देखा कि गैर भाई भी जो है बहुत ही मिलनसार के हिस्से से यहाँ पर मिलकर रहते हैं, और जब नदी के किनारे हो या फिर इस मोहल्ला में बालूबीसी के जो दीगर मोहल्ला है, काजी मोहल्ला, मीर मोहल्ला और जो भी मोहल्ला है, जितने भी मोहल्ला हैं सब में मुसलमान और हिंदू मिलकर रहते हैं। बड़ी ही अच्छे अंदाज से यहाँ पर सब मिलकर रहते हैं। नाज़रीन किराम, आपको और भी दीगर मनाज़िर यहाँ पे मस्जिद के किनारे एक बहुत ही खूबसूरत शानदार मस्जिद है, और मैं उस मस्जिद को दिखाऊंगा आप लोगों को और नदी के कुछ झलकियाँ आपको दिखाता हूँ। आइए देखते हैं नदी की कुछ झलकियाँ और सूरज जो है ग्रूप होने की एक झलकियाँ मैं आपको दिखाता हूँ। इसी के साथ अब हमें इजाज़त दीजिए। कैमरामैन शेख तौसिफ के साथ अजीम बालेसरी, अपना तर्जुमान बालाशोर, उड़ीसा।